Hello everyone, welcome to Globus Hospital. I am Dr. Vedant Karveer, hepatogastroenterologist है। So friends, आज हम बात करेंगे एक और इम्पॉर्टेंट कंप्लेंट के बारे में जिसे अक्सर पेशेंट्स कंप्लेंट करते हैं। वो है पेट के ऊपरी भाग का फूक जाना, जिसे हम अपर एब्डोमिनल ब्लोटिंग भी कहते हैं। और उसी के साथ साथ एक और एसोसिएटेड कंप्लेंट होता है जो बोलते हैं हम इरेक्टेशंस या एक्सेसिव डकार आना जिसे कहते हैं। तो इसके बारे में बात करेंगे। तो अगर हम डकार आने की बात करें या पेट के ऊपर के हिस्से के फूगने की बात करें तो इसमें एक मेजर कारण होता है एसिडिटी, और उस एसिडिटी के साथ साथ होने वाली ये कंप्लेंट्स। बट फ्रेंड्स, अक्सर ये एसिडिटी के एब्सेंस में भी देखने को मिलता है जब पेशेंट्स को कोई भी एसिडिटी की समस्याएं नहीं होती है। इसे हम एरोफेजिया बोलते हैं, और जो एरोफेजिया के काफ़ी सारे कारण होते हैं। तो कारण नंबर 1, ये अक्सर उन लोगों में देखने को मिलता है जो अपना खाना बहुत ही फास्ट खाना पसंद करते हैं, और खाने के साथ साथ ही उनकी काफ़ी सारी एयर जो है वो उनके पेट में चली जाती है। नंबर 2, आप अक्सर अगर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स या बियर वगैरह लेते हो तो उससे भी काफ़ी हद तक ये पेट फूगने की प्रॉब्लम्स रहती हैं। नंबर 3, एंग्जाइटी एक मेजर फैक्टर है जिसमें आप अननोइंगली काफ़ी सारा एयर अंदर इनहेल कर लेते हो एंड देन पेट फूल जाता है और एक्सेसिव डकारें आने लगती है। नंबर 4, जब आप च्युइंगम ज़्यादा खाते हो या आप स्ट्रॉ का इस्तेमाल करते हो तो आप काफ़ी सारा एयर जो है अननोइंगली अंदर इनहेल कर लेते हो, अंदर काफ़ी पेट में चला जाता है और इससे भी पेट फूल जाता है और इससे भी डकारें आपको आ सकती हैं। और नंबर 5, जब आप ओवर ईटिंग करते हो या ज़्यादा एक साथ खा लेते हो तो इसके कारण भी आपका पेट फूल जाता है और इसके कारण भी आपके बर्प्स हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप ये 5 चीज़ें अवॉइड कर सकते हो, एंड सबसे इम्पॉर्टेंट अगर आप एसिडिटी जिससे बढ़ती है ये सब चीज़ें अगर टाल सकते हो तो आपके ब्लोटिंग का और बर्पिंग का जो एक्सेसिव डकार आती है उसका अगर आप अवॉइड करना चाहते हो, आप ठीक होना चाहते हो तो आप ये ज़रूर फॉलो कीजिए। थैंक यू।